ये है मियाउस्टर, जो एक बड़ी दुनिया में बड़े सपने लेकर बैठा है। रोज सुबह वो काम करता है, थक जाता है, पर हार नहीं मानता। कभी कभी उसके दिल में भी सवाल आता है, क्या मैं कर पाऊंगा, क्या मेरी मेहनत रंग लाएगी। पर फिर वो खुद को याद दिलाता है, सपने सिर्फ सोचने से नहीं, मेहनत और हिम्मत से पूरे होते हैं। वो दोबारा कोशिश करता है पूरे दिल से, और एक दिन उसकी मेहनत मुस्कुराहट बन जाती है। ये कहानी सिर्फ एक बिल्ली की नहीं है, ये कहानी हर उस शख्स की है जो छोटा होकर भी बड़ा सपना देखता है।